देख सकते हैं दोस्तों, ये वाटर हीटर है जो कि बहुत अच्छा है दोस्तों। मैं इसे 5 साल से यूज कर रहा हूँ। मैं मैकेनिक के नाते आपको बोल रहा हूँ कि ये वाटर हीटर बहुत अच्छी है। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छा है दोस्तों। आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो परचेज कर सकते हैं, डिस्प्ले पर इसका शो कर रहा है। और आप इसको रिपेयर भी करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप उस लिंक पे क्लिक करके वीडियो को देख के आप वहाँ से रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।